स्टार्ट। अरे ये साफ। हो गया। चक चक चक। बटन ऑन करना। नहीं आई हुई। बंद कर दो, बंद कर दूं, चालू रख दूं। ठीक है। देखो वीडियो बनाता है वो काम करता है। ये यहाँ रखा है, ये रखा नीचे पड़ा है। ये अभी लाइट अभी नहीं है। इसका एक कवर और था, ये यहाँ पड़ा है। अच्छे अच्छे मिस्त्रियों से मशीन खुलती भी नहीं है। नीचे से तो चकाचक है। हमारे पेंच यो वाला था उसका, वही तो मैं कह रहा था, वो लगा उसका लगा दिया दूसरा। कोई बात, कवर उठा दे। मशीन कंप्लीट। Dua movie.
कितने मिनट में फिट कर दी? 5 मिनट में। 5 मिनट हो गए ना, मतलब 5 मिनट में मशीन असेंबल कर दी। चलो आई लाइट नहीं अभी तो नहीं आई।